हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा। एक पिछले हफ्ते से जितने भी लोगों से मिली, मैक्सिमम 80% लोगों के गले खराब थे, दवाई ले रहे थे और 15 दिनों तक वो ठीक नहीं हो पा रहे थे। और टचवुड मेरे घर में और मेरे बच्चों में ऐसी कोई समस्या नहीं थी। तो मेरे घर में ऐसी क्या चीज थी कि वो सब ठीक थे। और साथ के साथ कोरोना वायरस भी खांसी वाला ऐसा चल रहा है, तो चलो एक ऐसी चीज बनाते हैं कि जिससे खांसी छू मंतर हो जाए और डॉक्टर्स की दवाई से हम ना कोसों दूर ही रहे तो ज्यादा ही अच्छा है। तो इस रेसिपी का नाम तो शायद मैं कुछ कह नहीं सकूंगी, शायद एंड में बताऊंगी। क्योंकि हम जब छोटे थे, मेरे पापा जी हमारे लिए दोरी सोटे में कूट कूट के हमें बना के खिलाते थे और इतनी टेस्टी होती थी ना कि इसको हम बार बार खाते थे। कि टॉफी, बाजार की टॉफी तो हम इतनी नहीं मिलती नहीं थी, लेकिन इसको हम बहुत खाते थे। तो ज्यादा वक्त ना लेते हुए मैं इस रेसिपी को स्टार्ट करती हूँ। और इस रेसिपी को जैसे आप देखेंगे ना, इसमें कोई गैस वगैरह किसी की जरूरत नहीं है, बहुत सारी चीजों की भी जरूरत नहीं है। कुछ चीजें तो हमारी रसोई में ही आपको मिल जाएंगी। और मैं रसोई इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैंने अवधेशानंद जी के प्रवचन में सुना था कि रसोई जो होती है, हमारे बड़े बुजुर्ग रसोई शब्द को यूज करते थे, जो आजकल के लेटेस्ट ट्रेंड में यूज होता है किचन, दैट मीन्स चिक चिक। तो मेरे मुंह से कभी भी किचन नहीं निकलेगा, तो रसोई ही निकलेगा। कई चीजें तो आपको अपनी रसोई में ही मिल जाएंगी। तो ज्यादा वक्त ना लेते हुए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं लेती हूँ 125 ग्राम के करीब, ये मेरा 250 ग्राम का डिब्बा है। 125 ग्राम के करीब मैं इसमें मैं बादाम लेती हूँ। इतना ही मैंने छवारा लेना है। और छवारा मैंने, एक मार्केट में मिलता है छवारा येलो वाला, और एक होता है ये डार्क ब्राउन वाला ड्राई डेट्स। मेरे को ही कल पता चला है कि ये विदाउट केमिकल होता है, तो मैंने इसी को ही कल सदर बाजार से परचेज किया है। इसको मैंने इसके कूट के इसके छिलके अलग कर लिए और इसको काट लिया है चाकू से। और ये भी मैंने बादाम के बराबर का ही लिया है, 125 ग्राम। अब तीसरा इंग्रेडिएंट्स क्या आता है। अभी हमने 2 इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। नंबर 1 बादाम लिया है, दूसरे नंबर पे मैंने क्या लिया है, छवारा। अब नंबर आता है मेरा छोटी इलायची, जो कि हर घर में चाय की जान है। इसको मैं रफली लूंगी। देखिए मैंने रफली 20 ग्राम के करीब ले लिया है, बादाम से आधा। अब चौथा इंग्रेडिएंट्स जो कि गले के लिए सबसे अच्छा है, वो है मुलट्ठी। ये मुलट्ठी अगर आप वैसे भी एक इसका पीस थोड़ा सी देर के लिए अपने गले में रख लेंगे और इसके जो टेस्ट आएगा ना, उसी से आपके गले को बड़ी राहत मिलती है। और बाकी इन हेल्दी इंग्रेडिएंट्स के साथ मिलके ये आपको कितना रिलैक्स करेंगे विद इन आवर्स में, इट्स अमेजिंग टू नो। तो ये अभी मोटी डंडी है ऐसी मुलट्ठी, बाजार में पंसारी की दुकान से बड़े आराम से मिल जाती है। तो मेरे घर में तो ये सब चीजें बहुत क्वांटिटी में पड़ी रहती है कि मैं अपने हस्बैंड के साथ सदर बहुत जाती हूँ 2-3 महीने में एक बार, कि अगर ये मेरी चीजें खत्म हो गई तो आई इमीडिएटली रश टू सदर बाजार। तो मैंने इसको भी ऐसा कूट लिया है दोरी सोटे में। ये भी मैं उसमें 50 ग्राम के करीब लूंगी, या इसको ये भी मैंने 50 ग्राम के करीब ले लिया है। अब इसमें 5th एंड द लास्ट इंग्रेडिएंट्स, नॉट द लीस्ट, इज द मिश्री, और वो भी धागे वाली मिश्री। धागे वाली मिश्री का क्या कहना, इसको चाय में ये विदाउट केमिकल है, तो सबसे बड़ी बात इसकी ये है। इसके आप चाय में भी यूज कर सकते हैं। अगर हल्की सी खांसी हो, इसको अगर आप मुंह में भी रखेंगे ना, तो ये भी आपको, जैसे मुलेठी का था ना, ये भी वही काम करती है। तो मिश्री मैं लूंगी क्योंकि अब बाकी में मीठापन लाना है। इसमें 2 चीजें मीठी हैं ऑलरेडी, एक छुआरा भी मीठा है और मुलट्ठी भी बहुत मीठी होती है। अब मैं इसमें डालूंगी ये वाली मिश्री, जो कि मैंने कूट के दरदरा कर दिया। तो ये मैंने 125 ग्राम ये होगी, थोड़ी सी और लूंगी।
70 ग्राम, तो ये होगी पूरी 200 ग्राम के करीब। तो ये देखिए, ये मेरी ऐसी थाली भर गई है। अब मैं इंग्रेडिएंट्स को एक बार फिर से आपको दिखा देती हूँ। बादाम, आलमंड्स, छवारा, ड्राई डेट्स, देसी वाला और छोटी इलायची, कार्डमम्स, मिश्री एंड मुलट्ठी, लिक्करकॉर। अब हम इसको एक बार मैं फिर से सबके नाम दोबारा से बताती हूँ। मिश्री, मुलट्ठी, छोटी इलायची, छुआरा, बादाम। अब इसका करना कैसे, खाना कैसे है? ऐसे ही खाना है? बिल्कुल नहीं, इसको मिक्सी में महीन पीसना है। तो मिलते हैं इसको पीसने के बाद में। मैंने इसको मिक्सी कर लिया है अच्छे से। छोटी इलायची को छिलकों के समेत ही करा था, चाहे इसका कुछ पार्ट मुंह में भी आएगा तो वो लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा, तो वो आपके लिए अच्छा होगा। मैं प्लेट पे थोड़ा सा डाल के दिखाती हूँ कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी आई है, फाइन आई है। ये सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है, ये आप देखिए। और ये खाने में तो ऐसे लगता है ना जैसे ठाकुर जी का भोग बना है, और इतना अच्छा कि कोई भी इसको छोड़ेगा नहीं। आप भी घर में बनाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, इस रेसिपी को खूब से खूब शेयर कीजिए। और जब बना लेते हैं तो कई बार हम किसी को बताते हैं तो उसको इतना समझ में नहीं आता, तो अगर थोड़ा सा शेयरिंग इस रेसिपी की, इस मटेरियल की अपने पड़ोसियों, अपने रिश्तेदारों के साथ भी हो जाएगी ना, वो भी इसको बहुत पसंद करेंगे। और कोई भी रेसिपी ना मैं किसी से कहती हूँ कि मेरे को खाना नहीं, मेरे को बता दो, तो मीन्स इसको अच्छे से अच्छे लोगों बताइए और ये बहुत इफेक्टिव रहेगी। हाँ जी, इसको खाना कब है? अगर खांसी है तो 2-2 घंटे के बाद भी आधी चम्मच 1 चम्मच खा सकते हैं। अगर बच्चे नहीं खाते, कई बार नखरे करते हैं, तो आप इसको दूध में भी डाल के दे सकते हैं। जब आप हम दूध उबालते हैं ना, तो इसका सारा इफेक्ट उस दूध में चला जाएगा। और इसको बच्चों को ही नहीं देना है, इसके घर के बड़े बूढ़ों को, हर किसी को देना है। इवन कि अगर कोई रिश्तेदार भी आता है ना, तो उसके आगे सबसे पहले ये पानी के बाद यही रखना है। और ज्यादा खांसी है तो दिन में 4 या 5 बार ले सकते हैं, नहीं तो आप इसको 2 बार या 3 बार ले सकते हैं। अकॉर्डिंग सुबह ले सकते हैं, एक बार दोपहर को खाने के बाद और रात को खाने के बाद और सोने से पहले। ये रेसिपी बहुत कारगर साबित होगी। एक बार बनाइए, जीवन भर बार बार बनाते रहेंगे। तो दोस्तों, इस रेसिपी को बनाइएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और नेक्स्ट किस टॉपिक पे बनाऊं आप मेरे को कमेंट में लिख के दे सकते हैं। बाय फ्रेंड्स, सी यू अगेन सून। जय श्री कृष्ण।